अरे बोल दे आदमी के घर दे दिया हूं तब थी वो दे कुछ पर दिया ना ले आजा बेटा आ जाओ ले लो आओ। इतना नज़दीक आ गया था दोस्तों इसके पास ना, इसका गांड फट के हाथ में आ गया था बहन। आ जाओ लो बहन के चोदो इसकी माँ की लौड़ा। डर भी लग रहा कि कहीं बहन चो दौड़ दिया ना ना हो हाय ना खेल गए मुझे गिरा दिन तब खुद निकल जाए गिरा